आते हैं, उन सब चीज़ों को प्रॉपर अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद ऑयलिंग वगैरह करके हम इंस्टॉल करते जा रहे हैं, जो कि मैं आपको साथ साथ दिखाता भी जा रहा हूँ। मेन चीज़ जो सीवीटी ड्रम्स के साथ होती है, सीवीटी गियर के अंदर होती है, वो आपके सीवीटी ड्रम्स और सीवीटी बेल्ट है। जब आपकी बेल्ट डैमेज होगी तो आपका गियर फेलियर हो जाएगा, गियर ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद गाड़ी आपकी ड्राइव नहीं होगी। सारी चीज़ें हमारी फिट हो चुकी हैं, अभी आप देख सकते हैं डिफरेंशियल वगैरह भी लग चुका है, उसके साथ साथ स्पेशल भी सारी चीज़ें लग चुकी हैं, उसके पंप वाला एडिशनल चीज़ें भी सारी हमारी लग चुकी हैं। जितनी भी चीज़ें थी, जितने भी कंपोनेंट हमने ओपन किए थे, वो सारी चीज़ें हमारी लग चुकी हैं। साथ ही साथ इसके फेस के ऊपर दोबारा से हमने रेड कलर की सिलिकॉन अप्लाई कर दी है, जो कि मैंने आपको दिखा भी दी है। अब इसकी जो साइड की हाउसिंग है मेन वाली, उसको फिट करते हैं। उसको फिट करने के बाद इसको भी फाइनल टॉर्क करते हैं। फाइनल टॉर्क करने के बाद नेक्स्ट पार्ट हमारा होगा इसकी वॉल बॉडी, इसका पंप और इसके फिल्टर वाला काम। जो जो चीज़ें हमने इसकी ओपन की थी वो मैंने सारी चीज़ें आपको लास्ट व्लॉग के अंदर दिखाई हैं। आज न्यू बिल्ड करने के ऊपर जो हम काम करते जा रहे हैं, जो जो चीज़ें हम करते जा रहे हैं, वो मैं साथ साथ आपको दिखाता जा रहा हूँ। देखिए